दालचीनी और शहद और अदरक द्वारा इलाज। सर्दी जुकाम के लिए दालचीनी, शहद और अदरक का मिश्रण रामबाण औषधि है। आप 1 चम्मच शहद लें, उसे हल्का गर्म कर लें। अब उसमें आधा चम्मच दालचीनी पाउडर और आधा चम्मच अदरक का रस मिलाएं। अब इस मिश्रण को पी लें। इसका इस्तेमाल सोते समय करें तथा इसके बाद कुछ ना खाएं पिएं। आपको काफ़ी आराम मिलेगा। नोट: छोटे बच्चों को ये मिश्रण उम्र के हिसाब से ही दें।